ये वाला अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है भाइयों, ठीक हो? क्या लगा तो ठीक हो? हेलो गाइस, आपको बता मैं हूं फैसल शामी हुई है। ये उस्मान मामा कदी सुजलाया भांजणा ते कदी शामी ते कदी मलक अब भाने लबड़ने केड़ा मतलब अखलाक के अच्छे हैं, जो अच्छे हैं बात में, अखलाक में अखलाक अच्छा है मामा इनका। गल कर तू तकलीफ करने जिवें स्टेज पे खलोता है मैं तुम्हारे वोट दे महल्ले में वोट लेने के लिए खड़ा हूँ, आप मुझे वोट दें। ये हमारे तनवीर शामी साहब हैं, वो हमारा अदनान शामी साहब हैं, शामी। ये उस्मान शामी साहब हैं। तुसी कदे शामी है कि अच्छा मलक होने हैं, मलक। तो जी हाँ, ये अदनान भाई हैं, ये आज क्रीम बनवा के लेके आए हैं। ठीक है, तो अभी जो है ये मेकअप करेंगे, तो शाम को जो है फिर चांदनी चौक पुल के नीचे खड़े होंगे। कीड़ा इसी का रात को बर्थडे थी और इसके साथ ये फिर हुआ है, रात को सालगिरह मनाई गई है इसकी। तो ये आसफ भाई आ गए। आज हमारी जुमरात है, आज जुमरात को हमारी होती है पार्टी, तो पार्टी होने जा रही है शुरू। और ये पार्टी हो रही है, ये पार्टी हो रही है, पार्टी हो रही है। देना ही आप खाने आते हो। तो पार्टी की जगह मैं नहीं खा रहा, तो मैं भी खा लूँ, इससे पहले ख़त्म हो जाए तो मैं भी पार्टी कर रहा हूँ। अभी मैं जा रहा हूँ बैंक, तो उसके लिए मास्क ज़रूरी है। अभी लोग आम तो नहीं पहनते मास्क वगैरह बिल्कुल भी, लेकिन एक बैंक में भी चाहिए होता है। नोटिस में मेरा सारा सामान पड़ा होता है, मेरा बैग, टिशू। तो ये मेरा आ गया मास्क। इसका देते हैं आप, चलिए चलते हैं बैंक। तो अभी बैंक जा रहा हूँ, और से कुछ कैश थी डिपॉजिट कर ली थी क्रेडिट कार्ड के लिए, तो उधर मैं जा रहा हूँ फिर बैंक। ये भी जो रोड जा रही है सीधा जाती है बिलाल हॉस्पिटल के पास, और बिलाल हॉस्पिटल के बिल्कुल सामने है फैसल बैंक। तो अभी मैं जा रहा हूँ फैसल बैंक। होगी, लेकिन वो मांग रहे थे आई.डी. कार्ड की काफ़ी, तो आई.डी. कार्ड की काफ़ी करा के दे दी है उनको। तो हो गया है, और अभी वापस मैं जा रहा हूँ शॉप की तरफ। तो चलिए शॉप पे चलते हैं, बाकी वीडियो जाके शॉप पे ही बनाएंगे। ये सामने जा रहा है जी फैसल, ये शीटें उठा के लेके जा रहा था, मैंने कहा थोड़ी हेल्प करा दूँ मैं। ओके। तो दो छोटी शीटें जो ये मैं उठा के लेके जा रहा हूँ, मैंने कहा हेल्प करें, और स्टोर में थोड़ा सा काम था, वो काम भी करना था, तो मैं जा रहा हूँ साथ। ये मैं हूँ, ये फैसल है, और ये हम स्टोर जा रहे हैं। तो मेरा ये जब भी बात करता हूँ ये जगह मेरी सही हो जाती है खाली, तो मुझे डर है कि मेरा ये वाला तो ये पता नहीं अब हेलमेट पहनने की वजह से ये मसला हो रहा है, या मैं भी गंजा हो रहा हूँ। ये बूढ़ा बंदा है, इससे आँख पे लग रही है, कुछ नहीं हो रही है, जंग तो लग रही है, रो रहे हैं। जरा कोई नहीं ऐसे करता, सारा गया। चल 30 फुटा लगा तो कैसा महसूस है यार? बस लगता है वो बरीक बहुत ज्यादा है ना, अच्छा एकदम लग गई। सादा तुमने बोली जा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आशिक है। तो पिछली ब्लॉग क्या कहते हैं आप? क्रिस्पी ब्लॉग। क्रिस्पी ब्लॉग। इसके बाद हम
एंड करते हैं।